द मंकी एंड द कैप सेलर। शॉर्ट स्टोरी। एक बार की बात है, एक टोपी बेचने वाला कैप सेलर जंगल के रास्ते से गुजर रहा था। दोपहर की गर्मी थी, इसलिए वह एक पेड़ के नीचे आराम करने बैठ गया। उसके पास रंग बिरंगी टोपियों से भरी एक टोकरी थी। थोड़ी ही देर में वह सो गया। उसी समय वहां पास के पेड़ों पर रहने वाले कई बंदर नीचे आए। उन्होंने टोकरी खोली और मजे में सारी टोपियां पहन ली, लाल, नीली, पीली और हरी। जब टोपी वाला जागा तो उसने देखा कि सारी टोपियां गायब हैं और बंदरों ने उन्हें पहन रखा है। वह बहुत परेशान हो गया। उसे अचानक एक चाल सूझी। वह अपनी टोपी उतारकर जमीन पर फेंक देता है। बंदर, जो हमेशा इंसानों की नकल करते हैं, उन्होंने भी वैसा ही किया। पटाख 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 सारी टोपियां जमीन पर गिर पड़ी। टोपी वाला मुस्कुराया, टोकरी उठाई और सारी टोपियां वापस रख ली। फिर खुशी खुशी आगे बढ़ गया। मॉरल सीख: समस्या बड़ी हो या छोटी, शांत दिमाग और समझदारी से काम लो, हल मिल ही जाता है।